हम अपने आप तोतों के लिए बना रहे हैं स्पेशल ऐसी चीज़ जिससे वो आराम से ऊपर स्लाइड करके अंदर जा सके अपने खाने के अंदर, क्योंकि वो जो स्टिक है वो बार बार गिर जाती है जिसकी वजह से हमारे अंडे ख़राब हो चुके थे। तो इस वजह से मैंने सोचा एक प्लान और मैंने फिर करने लगा, क्योंकि मैंने फटी फुटी ली और चल पड़ा। फिर किले ढूंढता रहा, काफ़ी देर किले ढूंढ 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 हर जगह ऊपर नीचे दाएं बाएं हर जगह ढूंढी, जैसे आप देख सकते हैं। मगर कील का ना नामो निशान मिला ना कुछ मिला। हथौड़ी मिली, उसको भी हाथ में आके मैं ऊपर नीचे कहीं ना कहीं देखी जा रहा था। उसके बाद मुझे फिर एक और आइडिया आया, मैंने सोचा क्यों ना इसे टाइल के साथ किया जाए। तो टाइल लेके आया और टाइल से खुड्डा खोला और मैंने फिर खुड्डे में टाइल लगाई। तो टाइल लगाने से मैंने आप देख सकते हैं कितनी फिट फाट करके लगा रहा हूँ, आपको जैसे समझ आ रही होगी कि मैं क्यों टाइल लगा रहा हूँ। तो इस वजह से मैं टाइल करके, क्योंकि डबल चीज़ हो, क्योंकि अगर बाद में दोबारा अंडे दे तो ये गलती ना हो और दोबारा से अंडे ये ख़राब ना हो। अगर आपके भी ऐसे हैं तो आप भी ये लगा लें।